गाइस ये 13 साल के लॉरेंस बिश्नोई के गैंगस्टर बच्चे ने मेरे को रोस्ट कर दिया। अब मेरे को कौन बचाएगा भाई, मेरा तो करियर खत्म हो गया। तो वेलकम बैक व्यूअर्स, आज मैं फिर से पेलने वाला हूँ चप्पल चोर यूट्यूबर सिमी फिप को, जो बंदा अभी पैसों के लिए बिल्कुल अंधा हो चुका है। हाँ गाइस मैं पैसों में बिल्कुल अंधा हो चुका हूँ। यूट्यूब मेरा बाप चलाता है, गरीना कंपनी मैंने खरीद रखी है। इस 13 साल की गैंगस्टर की बीवी को देखकर रोज नीचे का पानी बहाता हूँ। इस बच्चे की गांड देख के पैसों का स्टैंप लगाता हूँ। और हाँ, अंबानी मेरे लोड़े पे। जी हाँ दोस्तों, वो भी सोने का है। इस बच्चे को ना लिखना नहीं आता, इसलिए गूगल से लिखवाता है। और गूगल भी नशे में रहता है, गलत दिखाता है। इसको लिखना था सेमी एफ और गूगल ने इसको दिखा दिया सेम एफ। भाई कभी ऐसा ना हो गूगल पे तुम सांड लिखो और बदले में गूगल तुमको तुम्हारी गांड दिखा दे, वो भी सांड पे लगी हुई। झुक के रहना पड़ेगा।